हेलो गाइस, मेरा नाम है अभिषेक और वेलकम बैक टू टेक बेसिक्स। तो आज आपके लिए मैं लाया हूँ रेडगियर कॉस्मो 7.1 ब्लैक वेरिएंट की अनबॉक्सिंग, सो स्टे ट्यून फॉर दैट। और आपके विंडो के राइट साइड में नीचे एक रेड कलर का बटन होगा, किसका है? सब्सक्राइब का है। तो भाई पता है तो अभी तक दबाया क्यों नहीं है? जल्दी से सब्सक्राइब बटन दबा दीजिए। चलते हैं वीडियो की तरफ। सो गाइज, आप देख सकते हैं कुछ इस तरह की इसकी बॉक्स पैकिंग है और देख सकते हैं मेरा जो बॉक्स है डिलीवरी में डैमेज हो चुका है, जबकि ये न्यू पीस है। मुझे जो हेडफोन है उसमें तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन बॉक्स जब आया था वो काफ़ी डैमेज था। देख सकते हैं जो इसका जो बॉटम कॉर्नर है बिल्कुल क्रश्ड हो चुका है। बॉक्स पे ज़्यादा कुछ है नहीं, मैं आपको बाद में जल्दी से बता देता हूँ। अच्छा, इसमें 7.1 देखिए दिया हुआ है, 7.1 सराउंड साउंड दिया हुआ है, USB इनपुट दिया हुआ है और माइक्रोफोन, नॉइस कैंसिलेशन माइक्रोफोन। और जो आपकी मीडिया कंट्रोल बटन्स हैं वो आपकी जो कॉर्ड है उसमें है। उसमें आपका वॉल्यूम अप, वॉल्यूम डाउन, माइक्रोफोन ऑफ एंड ऑन का, और आपकी जो LED लाइट है उनको कंट्रोल कर सकते हैं। तो जल्दी से अब अपना बॉक्स ओपन कर सकते हैं। लेकिन मुझे जो बॉक्स में सबसे ख़राब चीज़ वो लगी कि ये जो हमारा फ्रंट साइड होता है ना, इस पर कोई सील नहीं थी। और यहाँ पे तो सील्स हैं, बट लेकिन इनको तो कोई भी ऐसे पील करके अगर यहाँ पे चिपका दे तो दोनों साइड से तो ये ऐसे ही खुल जाएगा। और फ्रंट साइड पे हमारी कोई प्रोटेक्शन है नहीं, तो हमको पता कैसे चलेगा ये प्रोडक्ट ओपन है कि नहीं। तो ये चीज़ मैं रेडगियर कॉस्मो से कहना चाहूँगा कि यहाँ पे कुछ सील टाइप के दें जिसमें सेंस ऑफ ट्रस्ट आए। तो इसको मैंने ओपन किया, हालांकि मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं हुई, मैं इसको पिछले 1 हफ्ते से यूज़ कर रहा हूँ। तो यहाँ पर आपका आता है हेडफोन एक रैप अराउंड में। इसकी प्रोटेक्शन भी कुछ सही नहीं थी, ना ही इसमें मुझे पैकिंग मटेरियल जो था बस एक पॉली मिली थी, और उसके अंदर ना ही बबल रैप था ना ही कुछ भी, तो इसीलिए मेरा बॉक्स वगैरह भी क्रश था। और इसके साथ आपको एक मिलती है स्टिकर, एक आपकी ड्राइवर CD, जो कि आजकल ऑब्वियस सी बात है कोई भी नहीं यूज़ करेगा। और ये है हमारी क्विक गाइड, ये है हमारे बॉक्स कंटेंट, ये हमारा हेडफोन जिसको कि मैं अभी निकाल लेता हूँ। कुछ इस तरह का आपका दिखता है, इसको मैं साइड में रखता हूँ। रेडगियर का स्टिकर, ये आपकी ड्राइवर CD के बाद ये क्विक गाइड। तो इनको सबको हम रखते हैं साइड में और आते हैं अपने हेडफोन के पास। तो देख सकते हैं आपको यहाँ पे एक रैप मिलता है कि आपके जो मेटल है उसमें कोई स्क्रैच वगैरह ना आ जाए। यहाँ पे आपको ऑटो एडजस्टेबल रिस्ट बैंड मिलता है, और ये है आपका नॉइस कैंसिलेशन माइक, जो कि काफ़ी मूवेबल है। और मैं इसको पिछले 1 हफ्ते से यूज़ कर रहा हूँ, तो मुझे ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं आई, और जो क्वालिटी है वो भी काफ़ी अच्छी है। बट आपको कंप्लेंट्स देखने को मिल रही होंगी या नेगेटिव व्यूज़ देखने को मिलेंगे कि इसका जो साउंड है बहुत ही ज़्यादा धीमा आता है। तो उसको आप कंट्रोल कर सकते हैं उसके प्रोग्रामेबल सॉफ्टवेयर की वजह से। और इसी में काफ़ी लोग कह रहे थे कि इसमें जो है सॉन्ग के लिए नहीं है, सिर्फ गेमिंग के लिए, बट ऐसा नहीं है। जो आपका प्रोग्रामेबल सॉफ्टवेयर है उसमें आप थोड़े से ट्विक करके सॉन्ग्स के लिए भी बहुत ही एपिक है। इसका जो बेस है बहुत तगड़ा हुआ है। और जो लोग कह रहे थे कि 7.1 सराउंड साउंड ऑन करने पे उनको लेफ़्ट साइड जो है वो ज़्यादा साउंड मिलता है, उसका भी फिक्स है। उसको आपको अपने सिस्टम के हिसाब से कैलिब्रेट करना है, तो मैं आपको बाद में दिखा दूंगा कि उसको कैसे कैलिब्रेट करना है। और ये जो कॉर्ड है, लोग कहते हैं भाई फैब्रिकेटेड नहीं है, मतलब ब्रेडेड नहीं है, और भाई ये उससे ब्रेडेड से भी अच्छी है। मेरे पास और पेरिफेरल्स है, मैं आपको वो दिखाता हूँ उनकी केबल कैसी है। तो भाई देख सकते हैं ये हमारा रेडगियर की तरफ से आने वाला उनका गेमिंग माउस ड्रैगन वॉर E9, और ये है हमारी ब्रेडेड केबल। फोकस में तो देख सकते हैं कुछ इस तरह की हमारी ब्रेडेड केबल। और ये है हमारा रेडगियर कॉस्मो, और इसकी केबल देख लीजिए आप। और आप इसकी केबल देखिए भाई, बाकी आप ही जज हैं कि कौन सा बेटर है, मैं क्या बताऊं आपको, आपकी पर्सनल वो है। और ये मतलब ब्रेडेड केबल का वर्क क्या होता है कि आपकी जो केबल है उसको टैंगल ना होने दे। तो इसको मैं चाहे जितना मरोड़ूँ ऐसे ऐसे करके, लेकिन ये कभी भी आपकी टैंगल नहीं होगी। और बस एक चीज़ की कमी है, इसकी जो USB है वो गोल्ड प्लेटेड नहीं मिलती है, आपको नॉर्मल मिलती है। जल्दी से आता है अब इसकी आवाज़ में नॉइस कैसी आती है, या मतलब आपका मतलब वो कैसा है, पैसिव नॉइस कंट्रोल, और साउंड कितना लीक करता है।
और मैं आपको बता दूं ये साउंड काफ़ी ज़्यादा लीक करता है। तो अभी इसको मैं जल्दी से कंप्यूटर से कनेक्ट करता हूँ। सो आप देख सकते हैं इनकी जो RGB लाइट है वो ग्लो हो चुकी है। अब देख सकते हैं कितना प्यारा सा लुक आ रहा है। बट इसका एक बमर है कि आप इसको कंट्रोल नहीं कर सकते। ये दोनों तरफ सेम ही रहेगी बट आप इसको कंट्रोल नहीं कर सकते। जैसे कि आप पर्टिकुलर एक कलर पे सेट करना चाहें वो नहीं कर सकते हैं। और यहाँ पे हमको जो माइक्रोफोन है उसके भी आगे हमको लाइट मिल जाती है। अभी मैं आपको एक सॉन्ग प्ले करके दिखाता हूँ जल्दी से कि इसमें मतलब कैसा साउंड आ रहा है, कैसा नहीं आ रहा है, कितना नॉइस है, कितना नॉइस इसमें, कितना नॉइस बाहर लीक हो रहा है। और मैं इसको क्लोज़ करके भी दिखाऊंगा कि हाँ कितना लीक कर रहा है और क्या मतलब रहेगा आपका साउंड क्वालिटी। मैंने पूरी तरह से इस पर एक सेक्शन बना लिया है। तो आप देख सकते हैं कितनी नॉइस आपको आ रही है। तो गाइस कुछ इस तरह का इसका लुक आता है। आप देख सकते हैं काफ़ी ह्यूज है और जो नॉर्मल हेडफोन होते हैं वो काफ़ी छोटे से होते हैं, लेकिन आप इसका देख सकते हैं मेरी पूरी फिस्ट के बराबर है इसका। और ये कुछ इस तरह के LED ग्लो करती हैं। और ये हमारा माइक है, इसको आप कहीं भी सेट कर सकते हैं। ऊपर नीचे आपको नहीं यूज़ करना है तो इसको आप नीचे कर दीजिए। ये आपको मतलब पूरा 360 डिग्री रोटेबल होता है। तो आप इसको यहाँ पे भी रख सकते हैं। जल्दी से अब इसका हम माइक्रोफोन टेस्ट करते हैं। मैं स्विच करता हूँ इसके माइक्रोफोन पे। तो गाइस अभी आप देख सकते हैं मैं अभी जो है मेरा इस माइक्रोफोन से मैं बोल रहा हूँ। और अभी हम 3, 2, 1 और हम अब स्विच कर चुके हैं इसके माइक्रोफोन पे। तो आप इसकी क्वालिटी देख सकते हैं कैसी है, कैसा नॉइस कैंसिलेशन है इसका। और मैंने थोड़े से ट्विक कर रखे हैं। जो इसका माइक है उसका मैंने लेवल जो है 80 रख रखा है, क्योंकि 100 पे बहुत ज़्यादा नॉइस कैप्चर कर रहा था। सो जो आप देख सकते हैं इस माइक्रोफोन का नॉइस कैंसिलेशन कैसा है। बाहर थोड़ी सी नॉइस है, मेरे रूम का फ़ैन भी ऑन हो चुका है, तो आपको पता ही चल रहा होगा कि किस तरह का नॉइस कैंसिलेशन है। और मैं आपको एक और चीज़ सजेस्ट करना चाहूँगा, जैसे कि आप इसको कॉन्फ्रेंसेस कॉल या मीटिंग्स के लिए यूज़ करना चाहते हैं तो ये जो माइक्रोफोन है आप यहाँ पर रखें, क्योंकि जब आप ब्रीद इन और ब्रीद आउट करते हैं तो डायरेक्ट एयर जो है माइक्रोफोन पर जाती है, तो उससे मतलब जो आपकी वॉइस है वो टूट जाती है। तो इसको आप ऐसे स्पॉट पे रखें जहाँ पे आप जब ब्रीद आउट करें तो उसकी एयर डायरेक्ट इस माइक्रोफोन पे ना पड़े। तो आप कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा कि आपको इस माइक्रोफोन की क्वालिटी कैसी लगी। अब बढ़ते हैं इसके सॉफ्टवेयर ट्विक्स पे कि इसको हम ट्विक कैसे कर सकते हैं म्यूज़िक और गेमिंग के लिए। तो भाई लोग, अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से वो जो रेड कलर का सब्सक्राइब बटन है उसको दबा दीजिए, क्योंकि हम लाते रहते हैं ऑसम टेक कंटेंट। तो हम आगे बढ़ते हैं वीडियो में, और इस पार्ट में मैं आपको बताऊंगा कि आपको ट्विक्स क्या करने हैं अपने जो रेड गियर कॉस्मो को म्यूज़िक लिसनिंग के लिए और गेमिंग के लिए। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम स्क्रीन पे आ चुके हैं अपनी कंप्यूटर की। देन हमको ओपन करना है अपना ऐप, और मैं ऐप का लिंक है डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, तो आपको उसके लिए चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। इंस्टॉलेशन प्रोसेस तो आप सब लोग जानते होंगे। तो जस्ट मैं ऐप अपने सर्च बार में सर्च करता हूँ रेड गियर कॉस्मो 7.1। तो इसको ऐप को हम ओपन कर लेंगे। ऐप को जैसे ही ओपन करेंगे आपको कुछ इस तरह का लुक आएगा। तो अभी के लिए जैसे आप फर्स्ट टाइम ओपन करेंगे तो कुछ इस तरह के आपके लेवल्स रहेंगे। और मैं आपको बताऊं, जैसे लोड होता है ना फर्स्ट टाइम बूट पे, जो आपकी प्रोफाइल 1 होती है वही सेटिंग्स इसमें प्री अप्लाइड मिलती हैं। तो अगर आप 2 प्रोफाइल यूज़ कर रहे हैं गेमिंग और म्यूज़िक के लिए अलग अलग, तो आपकी प्रायोरिटी म्यूज़िक है, तो आप प्रोफाइल 1 में म्यूज़िक वाली सेटिंग कर लें और प्रोफाइल जो 2 है उसमें अपनी गेमिंग वाली कर लें। तो आपको म्यूज़िक के लिए क्या करना होगा, म्यूज़िक के लिए आपको ये जो हाइट में 2 दिख रहे हैं ये होते हैं हमारे बेस के। तो आपको जैसा बेस चाहिए, अगर कम चाहिए तो इनको आपको नीचे लाना है, अगर आपको थोड़ा सा ज़्यादा चाहिए तो इन दोनों को आपको ऊपर नीचे करके अपना जो ऐसा भी मन हो बेस का वैसा
इस्तेमाल करना है। और जैसे ये जो 3 है हमारी, ये हाई फ्रिक्वेंसी मतलब पतली आवाज़ है, जैसे वोकल्स होते हैं सॉन्ग वगैरह में। तो ये हमारा गेमिंग हेडफोन। तो गेमिंग हेडफोन में क्या होता है, जो वोकल्स वाली होती हैं वो काफ़ी हाई रहती हैं कि हमें फुटस्टेप्स और गन रीलोड के जो साउंड्स हैं वो काफ़ी क्लियर सुनाई पड़े। तो इनको आपको क्या करना है, आपको मिड से थोड़ा थोड़ा नीचे कर लेना है, जैसे कि मैंने कर रखा है। तो आप ये सेटिंग देख सकते हैं और स्क्रीन का स्क्रीनशॉट लेके आप ऐसी ही सेटिंग कर सकते हैं, आपको बेस्ट रिजल्ट मिलेंगे। बट आपको सॉन्ग में डिटेलिंग्स के लिए आपको इसका इक्वलाइज़र ऑन करना होगा और 3D इफेक्ट। इससे जो वोकल्स हैं वो और क्लियर होंगे और जो आप सॉन्ग सुनते हुए इंस्ट्रूमेंट को अलग अलग डिफ्रेंशिएट कर पाएंगे। डिफ्रेंशिएट का मतलब जैसे 4 इंस्ट्रूमेंट एक साथ बज रहे हैं तो आप बता पाएंगे ये कौन सा इंस्ट्रूमेंट बजा अभी। और 3D इफेक्ट के बाद सॉन्ग का कुछ अलग ही लेवल का मज़ा आता है। देन हम आते हैं गेमिंग के लिए। गेमिंग के लिए मुझे बेस्ट रिज़ल्ट इसके डिफ़ॉल्ट सेटिंग पे ही मिले। आपको जैसे जो डिफ़ॉल्ट मिलती है ये सेटिंग आप कर लें, इक्वलाइज़र और 3D इफेक्ट ऑफ कर दें और जो वर्चुअल सराउंड साउंड है इसको ऑन कर लें। और मैं आपको एक बात बताऊं, अगर जैसे ही आप वर्चुअल सराउंड साउंड ऑन करते हैं और अगर आपके जो हेडफोन है किसी एक साइड ज़्यादा आवाज़ आती है तो आपको उसको सही कैसे करना है। जैसे कि मेरा देखिए थोड़ा सा इधर था, तो मेरे जो लेफ़्ट वाले ईयर थे उसमें थोड़ी सी ज़्यादा आवाज़ आ रही है। तो उसको आपको कैलिब्रेट करने के लिए क्या करना होगा, आप एक बैकग्राउंड में सॉन्ग प्ले कर लें। देन देखें आपकी किस तरफ आवाज़ ज़्यादा है। अगर आपकी लेफ़्ट साइड ज़्यादा है तो आप एक काउंटर क्लॉकवाइज घुमाइए। आपकी लेफ़्ट साइड ज़्यादा है तो आप इसको क्लॉकवाइज घुमाइए, काउंटर क्लॉकवाइज घुमाइए। और जब आपको सही लगे कि हाँ ये सही आवाज़ आ गई है, बिल्कुल परफेक्ट दोनों ईयर में आ रही है, तब आवाज़ को ऐसे ही रहने दें। अगर आप कुछ ज़्यादा मैसअप कर देते हैं तो आप सिंपली रीसेट कर सकते हैं, फिर से आप इसको कैलिब्रेट कर सकते हैं। तो उसके बाद जो 7.1 सराउंड साउंड है ये गेमिंग के लिए मस्त है। अगर आपको म्यूज़िक सुनना है तो आप इसको बंद भी कर सकते हैं। और ऑन रहने पे मुझे कुछ ज़्यादा फ़र्क नहीं पता चला, लेकिन मैं आपको सजेस्ट करूँगा अगर आप म्यूज़िक सुन रहे हैं तो उसको बंद रखें। उसको बंद कर लेंगे और इक्वलाइज़र में अगर आप म्यूज़िक सुन रहे हैं तो प्रोफाइल 1 वाली सेटिंग आप कॉपी करेंगे और इक्वलाइज़र और 3D इफेक्ट ऑन कर लेंगे। तो ये थी हमारी सेटिंग्स। वीडियो ख़त्म करने से पहले एक बार और मैं आप सबसे कहना चाहूँगा कि प्लीज़ मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि हम लाते रहते हैं ऐसे ऑसम टेक कंटेंट। देन आगे हम इसके प्रोज़ एंड कॉन्स बताते हैं। तो जो इसके प्रोज़ हैं, इसकी बिल्ड क्वालिटी सुपर सॉलिड है ब्रो, सुपर सॉलिड। इसकी जो केबल है काफ़ी अच्छी है और आपको मतलब ऐसा नहीं बिल्कुल चीप क्वालिटी फील नहीं आएगा। बिल्कुल मतलब मैं प्रीमियम भी नहीं कह सकता, लेकिन हाँ आपको बिल्कुल भी चीप नहीं समझ में आएगा। इसकी बिल्ड क्वालिटी सॉलिड है और जो इसका मेटल है वो काफ़ी मजबूत है। आप उस पर काफ़ी प्रेशर भी लगाएंगे ना ब्रो, तो मतलब इतनी जल्दी दबता नहीं है। तो बिल्ड क्वालिटी में भाई A1 है। साउंड भी अच्छी है, लेकिन एज अ म्यूज़िक हेडफोन अगर आप 3000 तक जाते हैं तो उसमें आपको बेटर क्वालिटी मिल सकती है। बट इसकी जो प्राइस है और जो सेल्स में इसकी प्राइसेस 1700 तक जाती हैं, तो उस प्राइस रेंज में ये वन ऑफ द बेस्ट हेडफोन है। और मैं आपको बताना चाहूँ माइक्रोफोन इसका भी सुपर ऑसम है। आपके फ़ैन में अगर पंखा चल रहा है या थोड़ी बहुत नॉइसेस हैं दूर, तो बिल्कुल भी नॉइसेस नहीं आएंगे। अगर आपका जो माइक लेवल है, माइक लेवल मैं बताना भूल गया आपको, तो हम फिर से ऑन कर लेते हैं। हम फिर से इसका सॉफ्टवेयर ऑन करते हैं, रेडगियर कॉस्मो 7.1। ये है हमारा माइक सेक्शन। आप देख सकते हैं बॉटम साइड में माइक पे जाएंगे। देन माइक पे ये जो गेन है इसको 70 to 80 रखिएगा, 80 से ऊपर मत जाइएगा। अगर 80 से ऊपर जाएंगे ना आप, तो ये सराउंड जो हमारा रूम होता है उसकी छोटी छोटी नॉइसेस भी कैप्चर करने लगता है, तो उसका बढ़िया नॉइस कैंसिलेशन नहीं होता है। और मैं इसका सैम्पल आपको पहले ही सुना चुका हूँ, तो वो मैंने सेटिंग रख रखी थी। आई थिंक सो मैंने उसकी सेटिंग तब रख रखी थी 75 to 80 रख रखी थी। मैं आपको सजेस्ट करूँगा आप 80 के नीचे रहें, 80 के ऊपर मत जाएँ। तो ये थी हमारी माइक सेटिंग। और इसके कॉन्स में मैं आपको बता दूँ, कॉन्स में क्या है, इसकी जो केबल है वो थोड़ी सी टैंगल होती है। टैंगल मतलब इन द सेंस आपकी उलझ नहीं जाएगी, इन द सेंस थोड़ी सी मुड़ी हुई रहती है, थोड़ी अनकंट्रोल्ड सी रहती है। और दूसरा इसका कौन है कि मतलब अगर आप इसको 2 घंटे के ऊपर यूज़ करते हैं तो आपके कान स्वेट करने लगते हैं। लेकिन मैं बता दूं, मेरे नॉर्मल सेशंस होते हैं मॉर्निंग में, मेरी 7 o'clock से क्लासेस होती हैं 4 घंटे के लिए, फिर उसके बाद मैं 1 घंटा वैलोरेंट का गेम प्ले करता हूं, तो टोटल हो गए 5 घंटे। तो मैं इसको 5 घंटे पहन के सुबह भी बैठता हूँ और शाम को मेरी कोचिंग क्लासेस होती हैं 4 बजे से, तब भी वही सेम 5 घंटे का फॉर्मेट
मैं चलाता हूँ। तो भाई 5 घंटे पहनने के बाद भी मुझे ऐसा कभी नहीं लगता कि भाई मुझे अभी उतारना पड़ेगा, मुझे दर्द हो रहा है। दर्द कभी नहीं होता। हाँ, स्वेटिंग होती है, स्वेट होने लगता है। अगर 2 आवर से ऊपर आप इसको पहनेंगे तो स्वेट ज़रूर होगा। लेकिन भाई अब इस रेंज में कोई भी ब्रीदेबल ईयर कप्स नहीं देता, और जो उसके ईयर कप्स हैं वो काफ़ी सॉफ्ट हैं। आपके जो कान है उस पर सेक्शन फोर्स भी कम है, इतनी ज़्यादा नहीं कि आपको पेन होने लगे। और 5-5 घंटे तक, लंबे सेशन तक अगर आपको पेन नहीं हो रहा है तो 5 घंटे के ऊपर ब्रो थोड़ा बहुत, 5 घंटे के ऊपर भी नहीं होगा। 5 घंटे में मतलब ऐसा नहीं लगता आपको बिल्कुल भी कि आपको इसको उतारना पड़ जाए। मतलब आप इसको 1-2 घंटा और पहन सकते हैं। तो वीडियो ख़त्म करने से पहले मैं आपसे कहना चाहूँगा कि कमेंट्स में आप ज़रूर बताएं कि आपको इस गेमिंग हेडफोन में क्या अच्छा लगा, क्या नहीं अच्छा लगा, और क्या मैंने कोई पॉइंट मिस किया क्या। मिलते हैं आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो में। Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me, even if it's fake. I'm walking alone, the streets are empty, the only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step.